तो दोस्तों अगर आप एक नए यूट्यूबर हैं, अगर आप भी अपने यूट्यूब वीडियोस में फनी वाला जो साउंड इफेक्ट्स होता है वो आप लगाना चाहते हैं, तो आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाला है। क्योंकि आज मैं बताने जा रहा हूँ आप लोग कहाँ से कैसे फनी वाला साउंड इफेक्ट्स आप डाउनलोड करके आप अपने यूट्यूब वीडियोस में लगा भी सकते हैं, और ये बिल्कुल भी कॉपीराइट फ्री है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। और हाँ दोस्तों, और एक बात, मेरे चैनल पर 2 गिवअवे कंपटीशन अभी चल रहा है। अगर आप भी इन दोनों गिवअवे कंपटीशन में भाग लेना चाहते हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ में आप लोगों को लाइक कमेंट और शेयर भी जरूर करना होगा। तो दोस्तों वीडियो को लंबा न करते हुए, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पल्लव, आप देख रहे हैं टेक्निकल पल्लव। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूं आप लोग कहां से कैसे कॉपीराइट फ्री वाला साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड करके आप अपने YouTube वीडियोस में लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को अपने मोबाइल पर गूगल क्रोम ओपन कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों अगर आपके मोबाइल पर डेस्कटॉप साइट ऑन नहीं है तो ऊपर में देखिए 3 डॉट दिया हुआ है, आप लोगों को यहाँ पर टैप करके डेस्कटॉप साइट को ऑन कर लेना होगा। इसके बाद दोस्तों सर्च बार में टाइप करना होगा मिक्स किट, और गो का आइकन में आप जैसे क्लिक करेंगे दोस्तों ऐसा एक इंटरफेस चलाएगा आप लोगों के सामने। तो यहाँ पर ऊपर में ही देखिए मिक्स किट आ गया है, आप लोगों को यहाँ पर टैप कर देना होगा। तो जैसे आप टैप करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए स्टॉक वीडियो है, स्टॉक म्यूजिक, साउंड इफेक्ट्स, वीडियो टेम्पलेट्स, आप लोगों को साउंड इफेक्ट्स में क्लिक कर देना होगा। तो जैसे आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत सारा कॉपीराइट फ्री वाला, सबसे बड़ी बात है यहाँ पर सब कॉपीराइट फ्री वाला ही मिलता है। तो यहाँ पर देखिए कॉपीराइट फ्री वाला बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स आ गया है। तो चलिए एक में साउंड इफेक्ट्स आप लोगों को प्ले करके दिखाता हूँ, देखिए। तो दोस्तों अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो ऊपर प्ले के बटन के ठीक नीचे देखिए एक डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है, आप लोगों को इस सिंपल से यहाँ पर टैप कर देना होगा। तो जैसे आप टैप करेंगे दोस्तों यहाँ पर देखिए डाउनलोड का ऑप्शन आ गया है, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं और अपने वीडियोस में भी लगा सकते हैं। अगर मान लीजिए कोई भी साउंड इफेक्ट्स आपको सर्च करना हो तो यहाँ पर आप लोगों को सर्च भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर सिर्फ मैं फ़नी लिख देता हूँ, देखिए आने वाला साउंड इफेक्ट्स भी यहाँ पर है। तो यहाँ पर मैं प्ले करके आप लोगों को दिखाता हूँ, देखिए और भी है। तो यहाँ से आप बहुत सारा फ़नी वाला जो साउंड इफेक्ट्स है वो भी डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए कार्टून टॉय व्हिसल, देखिए बहुत सारा यहाँ पर साउंड इफेक्ट्स आप लोगों को मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर अगर इसको डाउनलोड करना है तो यहाँ पर देखिए प्ले का बटन के ठीक नीचे देखिए एक डाउनलोड का ऑप्शन दिया गया है, आप लोगों को सिंपल से यहाँ पर टैप कर देना होगा और आपका डाउनलोड कंप्लीट भी हो जाएगा। तो दोस्तों आप ऐसे ही यहाँ से बहुत सारा पानी वाला जो साउंड इफेक्ट्स है, या मान लीजिए कोई भी साउंड इफेक्ट्स आप यहाँ से डाउनलोड करके आप अपने यूट्यूब वीडियोस में लगा सकते हैं, और ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री वाला है। तो आप मिक्स किट की मदद से यहाँ पर बहुत सारा फनी वाला जो साउंड इफेक्ट्स होता है आप डाउनलोड करके आप अपने यूट्यूब वीडियोस में लगा भी सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों अगर वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं रोजाना ऐसा है वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। और हाँ दोस्तों, और एक बात, मेरे चैनल पर 2 गिवअवे कंपटीशन अभी चल रहा है। अगर आप भी इन दोनों गिवअवे कंपटीशन में भाग लेना चाहते हैं तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। साथ ही साथ में आप लोगों को लाइक कमेंट और शेयर भी जरूर करना होगा। तब तक के लिए आप लोग घर पर रहिए और सुरक्षित रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।